तो ये लिटरली आज भाई इतनी शॉपिंग करती है, आपको दिखाते हैं भाई। भाई स्टार्टिंग देखो किससे होती है भाई शॉपिंग। आज तो भाई क्या बोलूँ मैं, आज इतनी शॉपिंग कर दी भाई। ये तो छोटा पैकेट था, वो तो ऐसे ही। और दिखाते हैं आपको। तो भाई वो लिया, ये तो भाई मंदिर गया था, उसको प्रसाद है। उसके अलावा भाई छोटी मोटी चीज़ लेके आते हैं भाई, इतना खर्चा नहीं करना चाहिए वैसे तो। ये फेस वॉश है भाई, ये यूज़ करते हैं, आप भी यही करा करो। एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, अच्छा है भाई। भाई सबसे महंगी चीज़ ब्रो दिखाते हैं, ये नहीं, इसके बाद ये तो क्लिनिक प्लस का है। सबसे महंगी चीज़ भाई ये है, आपने मैक्स नाम सुना होगा भाई आपने, कंपनी का। ये देखो भाई, लिटरली इसके रेट देखो ब्रो भाई, 900 रुपये का सिर्फ एक